तो हेलो गाइस दोस्तों, आप सभी को ये पता ही होगा कि जब रैटल स्नेक अपने पूंछ को हिलाता है तो उसमें से काफी अजीबोगरीब आवाजें निकलती हैं। आखिर जब रैटल स्नेक की पूंछ इस तरह से अंदर से पूरी खाली होती है तो यह आवाजें निकलती कैसे हैं? जानेंगे गजब की बातें। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। देखिए, बहुत सारे लोगों को यह लगता है कि रैटल स्नेक की पूंछ में कुछ होगा जिसकी वजह से इसमें से कुछ इस तरह से आवाजें निकलती हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल रैटल स्नेक की पूंछ छोटे छोटे पीसेस से मिलकर बना होता है, जिसके बीच में कुछ खाली जगह होती है, जिसकी वजह से यह पीसेस मजबूती से नहीं जुड़े हुए होते हैं। और इसी वजह से जब कभी भी रैटल स्नेक अपनी पूंछ को हिलाता है तो यह पीसेस आपस में टकराती हैं, जिसकी वजह से साउंड क्रिएट होता है।